हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्नो स्वप्नील में। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि हमारे वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आप सबसे पहले देख सकें। हाय फ्रेंड्स, हमारे पास ये माइक्रोवेव है और माइक्रोवेव को क्लीन कैसे करते हैं वो आज हम आपको बताने वाले हैं एकदम आसान तरीके से। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ओवन की पूरी कैविटी और डोर पूरा गंदा हो चुका है और पीछे के साइड जहाँ पे ग्रिल है, जहाँ कन्वेक्शन हीटर है, वहाँ पे भी रस्ट लगा हुआ है। तो इसे अब हम लोग क्लीन करने वाले हैं। सबसे पहले आपको ओवन को अनप्लग करना पड़ेगा। तो पहले से हमने उसको अनप्लग किया हुआ है। बिना अनप्लग किए आपको काम नहीं करना है। इसके लिए आपको लगेगा 2 लेमन, बेकिंग सोडा है और थोड़ा सा पानी लगेगा। तो पहले पानी लेना है, उसके बाद उसको आपको 2 लेमन कट करके उसमें डालने हैं और बेकिंग सोडा भी डालना है उसके अंदर और पूरी तरह उसे मिक्स करना है। उसके बाद आपका सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा। आपको एक ब्रश लगेगा, टूथ ब्रश रहेगा तो भी चलेगा। तो पहले हम लोग टूथ ब्रश से डोर को क्लीन करके लेंगे। टूथ ब्रश से एकदम आसानी से निकल जाएगा जहाँ कोनों में वगैरह रहेगा। डोर को पूरी तरह से ब्रश से साफ करके लीजिए चारों तरफ से। बाद में हम अंदर भी साफ करेंगे। तो अंदर का ग्लास निकालेंगे और रिंग है उसका, ग्लास रिंग, उसको भी निकाल लेंगे और अंदर से उसको पूरी तरह से साफ कर लेंगे। चारों चारों कोनों से, ऊपर नीचे सभी तरफ से एकदम अच्छे तरह से साफ कर लेंगे ताकि बाद में हमें आसानी से क्लीन हो सके। एक साफ कपड़ा लेंगे और साफ कपड़े से जो ब्रश से गंदगी निकली है उसको साफ करेंगे पूरी तरफ से, ऊपर नीचे सभी तरफ से। और डोर को भी सूखे कपड़े से साफ करके लेंगे। स्क्रब पैड लेंगे और जो हमने सॉल्यूशन बनाया था उसमें भिगोएंगे उसको और सबसे पहले डोर क्लीन करेंगे चारों तरफ से। आपको
अब एक साफ कपड़ा लेंगे हम लोग, और साफ कपड़े से जो हमने पूरा सॉल्यूशन लगाया था तो उसको पूरा क्लीन करेंगे, और उसके साथ आपका पूरा डस्ट आएगा, और जो रस्ट भी लगा था वो भी निकल जाएगा। तो पूरी तरफ से, पूरे बॉडी से, अंदर नीचे ऊपर से, सभी तरफ से आपको सूखे कपड़े से वो निकाल के लेना है, पोंछ के लेना है। और अंदर की साइड से भी जहाँ पे ग्रिल हीटर है और कन्वेक्शन हीटर है उसमें भी जो सॉल्यूशन लगाया था वहाँ से भी आप पूरी तरह से क्लीन कर देंगे, ताकि पूरी तरह से ओवन क्लीन हो जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं अंदर से भी ओवन पूरी तरह से क्लीन हो चुका है, और जैसा न्यू ओवन रहता है तो वैसा ही लग रहा है। अंदर से पूरा जो रस्ट लगा हुआ था वो पूरा रस्ट भी निकल गया है, दिख रहा है। जैसे न्यू ओवन रहता है ब्रांड न्यू, वैसे ब्रांड न्यू ही दिख रहा है वो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स।